today we'll finish discussion of this circular motion topic. Circular motion में मैंने पिछले संडे को HC वर्मा पूरी डिस्कशन करवा दी थी. उसके काफी सारे प्रॉब्लम्स और डाउट्स हमने डिस्कस करे थे और स्टडी पैकेज का डिस्कशन हमने स्टार्ट भी करवा दिया था. और आज हम स्टडी पैकेज के जो भी आपके बचे हुए डाउट्स हैं सर्कुलर मोशन के, उनको और डिस्कस करके फिनिश करने का टारगेट रखते हैं. सो एंड टुडे आई विल फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट डिस्कसिंग दिस प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस. ये वाले पार्ट को मैं सबसे पहले डिस्कस करता हूँ. मैं आगे से चलने के बजाय पीछे से डिस्कशन का स्टार्ट करता हूँ, वो ज्यादा ठीक रहेगा. आप अपने डाउट्स बोलिए प्लीज. हम सर्कुलर मोशन में स्टडी पैकेज में PFP प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस का डिस्कशन सबसे पहले करते हैं. फर्स्ट सेकेंड फोर्थ नाइन्थ फर्स्ट सेकेंड टेंथ PFP में फर्स्ट सेकेंड फोर्थ नाइन्थ टेंथ. ठीक है, पहले हम इन्हीं को डिस्कस कर देते हैं, फिर उसके बाद में हम ऑब्जेक्टिव प्रॉब्लम में करेंगे. पहले हम इन पांच प्रॉब्लम्स को डिस्कस करते हैं. लेट्स स्टार्ट रीडिंग द फर्स्ट प्रॉब्लम. Large mass M and a small mass M hang at two ends of a string that passes through a smooth tube as shown in figure. The mass M move around in circular path which lies in a horizontal plane. The length of a string from mass M to the top of tube is L. And theta is angle this length makes with vertical. What should be frequency of rotation of mass M so that capital mass M remains stationary? एक सबसे बड़ी समस्या है, figure जो था वो मुझे कहीं दिख नहीं रहा है. कहीं और तो नहीं बना रखा है इन्हें, कहीं पर भी और बना हुआ नहीं दिखा है. मैं एक बार और सोचता हूँ. The large mass M and a small mass M hang at two ends of a string that passes through a smooth tube as shown in figure. The mass M moves in a circular path which lies in horizontal plane. The length of a string from mass M to the top of tube is L. And theta is angle this length makes with vertical. What should be frequency? नहीं, हमको इसमें फिगर सचमुच में देखना ही पड़ेगा. आई एम नॉट एबल टू विजुलाइज द सिचुएशन इन फैक्ट. और कहीं भी और इट्स लैक ऑफ फिगर फर्स्ट प्रॉब्लम. आप इस समय ड्रॉप कर दीजिए, मैं एक बार फिगर देख लेता हूँ जिस बुक से उठाया गया, जहां से उठाया गया सोर्स से फिगर देख लेता हूँ. 1978 का पेपर एक बार सर्च कर लेता हूँ और फिर इस प्रॉब्लम को करूंगा. अभी सेकेंड प्रॉब्लम पर ध्यान देने लगे. Person standing at origin starts walking along positive y-axis with velocity v1. Simultaneously, another particle starts moving along b with a circle of radius r with uniform speed v2. Determine momentum of particle related to person as a function of time. Second problem. Person standing at origin starts walking along positive y-axis. This is v1 with some velocity v1. Simultaneously, another particle starts moving from B along a
circle of radius R. This is point A and this is point B, and it moves along a circle of radius R. With uniform speed v2 ki speed se determine momentum of particle related to person as a function of time. Dekhiye, hame equation likhna padegi is baat motion ki, particle ke motion ki equation likhna padegi. V1 j cap. And VB, ये जो particle B है, यह इसके along move कर रहा है. हम इसकी velocity V2 है. और this is the center. अब along the circle, सबसे पहले तो आप ये समझ जाएं कि यदि कोई particle इस पॉइंट के अबाउट ऐसे मूव करता और यह ओरिजिन होती और ओरिजिन के अबाउट सर्कुलर मोशन हो रहा होता, तो सर्कुलर मोशन को विजुलाइज करने का एक तरीका समझिए. वेलोसिटी v2 है, एंगुलर वेलोसिटी हो जाएगी v2 बाय r. This is the angular velocity. और किसी भी समय पर वहां theta angle cover करके इधर आ जाएगा, और जब वहां theta angle cover करके इधर आएगा उस समय उसकी जो velocity होएगी, सबसे पहले x coordinate is r cos omega t and y coordinate is r sin omega t. X coordinate is r cos omega t यदि origin के about circular motion कर रहा होगा. अब जब वह particle origin के about circular motion नहीं कर रहा है, वह इस point के about circular motion कर रहा है, तो मैं कहूंगा इस point के about हम कहेंगे XB is R plus R cos omega t, or and YB is simply R sin omega t. सबसे पहले हमें यह बात लिखना होगी. मैंने काइनेमेटिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन का जो एनालिसिस करवाया था, वहां पर पोजीशन वेक्टर लिखने का तरीका बताया था. यदि ओरिजिन के अबाउट सर्कुलर मोशन है, रेडियस आर की सर्कुलर मोशन है, पार्टिकल यहां से स्टार्ट करता है, तो किसी भी समय पर जब वह इधर आएगा एंगल थीटा इज इक्वल टू ओमेगा टी, दिस इट्स रोटेटिंग विद सम एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा. तो टी टाइम में वह थीटा एंगल स्वीप करेगा, ओमेगा टी एंगल होगा, वह थीटा इक्वल टू ओमेगा टी. Here omega is v2 by r, और x coordinate हम लिखेंगे r cos omega t, y coordinate r sin omega t. यह x और y coordinate. यह तो motion तब हुई जब वो origin के about हो, मगर यदि यह circular path origin के about ना होकर if center is this at 0, r, तो y कोऑर्डिनेट में तो कोई फर्क नहीं आएगा, मगर x कोऑर्डिनेट r से ऐड अप हो जाएगा हमेशा. दिस इज x कोऑर्डिनेट ऑफ पार्टिकल भी, दिस y कोऑर्डिनेट ऑफ पार्टिकल. अब मैं इस पार्टिकल का वेलोसिटी अलोंग x एक्सिस और वेलोसिटी अलोंग y एक्सिस लिखता हूं. उसको लिखने का लॉजिक क्या रहेगा? वेलोसिटी अलोंग x एक्सिस इज dx / dt, एंड वेलोसिटी अलोंग y axis is
dy by dt, यहाँ velocity along x axis, velocity along y axis होएगा, तो मैं इधर लिखता हूँ v bx और इधर मैं लिखता हूँ v by, v by means velocity of particle b along x axis. तो जब मैं इसको differentiate करूँगा तो r का differential तो zero रहेगा, r cos omega t के लिए लिखूँगा मैं r minus साइन ओमेगा टी इनटू ओमेगा माइनस ऑफ ओमेगा आर साइन ओमेगा टी और वीबीवाई होगा ओमेगा आर कॉस ओमेगा टी. दिस इज वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी अलोंग एक्स एक्सिस एंड अलोंग वाई एक्सिस. पार्टिकल बी की वेलोसिटी अलोंग एक्स एक्सिस और अलोंग वाई एक्सिस लिख दिया. अब उन्होंने पूछा है मोमेंटम ऑफ पर्संस रिलेटिव टू ईच अदर. पहले इस वेलोसिटी वेक्टर को सही तरीके से लिख दूं. वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी इज माइनस ओमेगा आर साइन ओमेगा टी इंटू आई कैप प्लस ओमेगा आर कॉस ओमेगा टी इंटू जे कैप. दिस इज वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी. इसे बड़े ध्यान से देखिए और समझ लीजिए. अब मोमेंटम ऑफ पार्टिकल रिलेटिव टू पर्सन एज अ फंक्शन ऑफ टाइम. वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम आ गया तो मोमेंटम ऑफ पार्टिकल निकालने के लिए पहले रिलेटिव वेलोसिटी निकाल लो. रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी किसकी किसके रेस्पेक्ट में निकालना है ये नहीं, उन्हें डिस्क्राइब कर रखा है. पर्सन स्टैंडिंग साइमल्टेनियस, मैं तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी विथ रेस्पेक्ट टू ए निकाल देता हूं. सबसे पहले वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी विथ रेस्पेक्ट टू ए, ध्यान रहे इधर ओमेगा इज वी टू बाय आर. वेलोसिटी ऑफ बी विथ रेस्पेक्ट टू ए जिसको हम ऐसे लिखते हैं वी बी ए. This is velocity of B with respect to A. This is defined as VB minus VA. This is VB minus VA. So this is minus omega R sine omega T minus ये तो ऐसा कैसे रहेगा I cap और J कैप की जगह पर ओमेगा आर कॉस ओमेगा टी माइनस वी वन. ओमेगा आर साइन ओमेगा टी माइनस वी वन. ओमेगा आर की जगह पर वी टू लिख दो. ओमेगा आर इज वी टू सो दिस बिकम्स माइनस वी टू साइन ओमेगा टी इंटू आई कैप प्लस वी टू साइन ओमेगा टी माइनस वी वन इंटू जे कैप. अब मोमेंटम लिखने के लिए मोमेंटम ऑफ बी विथ रेस्पेक्ट टू ए लिखने के लिए मास ऑफ बी into velocity of B with respect to A. velocity of B J vector. J vector में क्या आएगा? हाँ इधर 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 ना इधर मैंने गलती लिखा ना. हाँ नहीं I vector में ना. J
अपनी जे वेक्टर है इस जगह गलती करी ना, इसको सुधार देता हूं अभी अभी। बिल्कुल सही, इसको सुधार देता हूं। दिस कॉस ओमेगा टी, ठीक है ना। दिस इज द मोमेंटम ऑफ पार्टिकल ऑफ बी विथ रेस्पेक्ट टू ए। ऑल्दो इट्स वेरी मच अप्लाइड प्रॉब्लम, इट्स नॉट अ सिंपल प्रॉब्लम। यहां कोई आसान प्रॉब्लम नहीं है, इट्स रियली अ प्रॉब्लम एट अल्टीमेट लेवल। और आपको खुद को दिखा है, इट हैड अपियर्ड इन IIT JEE 2003 व्हेन JEE यूज्ड टू बी रियली अ वेरी टफ एग्जामिनेशन। फोर्थ प्रॉब्लम करूंगा इसके बाद, बड़े ध्यान से इसको देख लीजिए। फोर्थ प्रॉब्लम ध्यान से देखें। टू डिस्क ईच ऑफ रेडियस आर आर रोटेटिंग विद कॉन्स्टेंट एंगुलर एक्सीलरेशन अल्फा एज शोन इन फिगर 1 and 2। देखिए दो फिगर बना रखे हैं, सर्कुलर डिस्क एक तो इधर दिखा रखी है और इसके बगल में एक सर्कुलर डिस्क इधर दिखा रखी है। दोनों ही रेडियस आर की हैं। यह पॉइंट ए और इधर कहीं पॉइंट बी दिखा रखा है, यह पॉइंट सी दिखा रखा है और रेडियस आर इंडिकेट कर रखा है। और इस जगह पर यह पॉइंट ए, यह पॉइंट बी और यह पॉइंट सी, और रोटेटिंग विद कॉन्स्टेंट एंगुलर एक्सीलरेशन अल्फा। ये दोनों ही डिस्क कॉन्स्टेंट एंगुलर एक्सीलरेशन अल्फा से। फाइंड रिलेटिव वेलोसिटी, रिलेटिव एंगुलर वेलोसिटी एंड रिलेटिव एक्सीलरेशन बिटवीन पॉइंट बी एंड सी आफ्टर अ टाइम टी फ्रॉम द स्टार्टिंग ऑफ मोशन। यह पॉइंट बी है और यह सी है। इसमें पहला रिलेटिव वेलोसिटी और रिलेटिव एंगुलर वेलोसिटी एंड रिलेटिव एक्सीलरेशन बिटवीन पॉइंट बी एंड सी आफ्टर स्टार्ट फंक्शन। अब दोनों केस में मुझके बाद बताएंगे। सबसे पहले रिलेटिव वेलोसिटी लिखता हूं। देखिए किसी भी समय पर इधर जो पार्टिकल बी की वेलोसिटी है यह वी इस डायरेक्शन में, तो इसकी वेलोसिटी भी इस डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड सेम होएगा मगर डायरेक्शन एक दूसरे के हमेशा परपेंडिकुलर होगा। तो सबसे पहले टी टाइम के बाद, आफ्टर टी टाइम एंगुलर वेलोसिटी इज इक्वल टू अल्फा टी और ओमेगा नॉट इज जीरो। मैंने इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी जीरो बोल दिया। अब इधर मैं कहूंगा वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बी वुड बी ओमेगा इंटू आर इंटू जे कैप अल्फा टी इंटू आर
into j cap, while velocity of A is omega r into I cap, or alpha t r into I cap. अब relative velocity लिखना बड़ा ही आसान है. Relative velocity is V A minus V B और alpha r t into I minus J. This is the relative velocity. यदि magnitude of relative velocity पूछा होता तो magnitude निकाल देते. This is the relative velocity vector. अब relative angular velocity. रिलेटिव एंगुलर वेलोसिटी, खास बात पार्टिकल ए की भी एंगुलर वेलोसिटी इसी तरफ इसी डायरेक्शन में है और पार्टिकल बी की भी एंगुलर वेलोसिटी इसी तरफ इसी डायरेक्शन में है. दोनों की एंगुलर वेलोसिटी में कोई डिफरेंस नहीं है. रिलेटिव एंगुलर वेलोसिटी इज जीरो. अब इसके बाद रिलेटिव एक्सीलरेशन. रिलेटिव एक्सीलरेशन हम जरूर लिख सकते हैं. किस तरह से? पार्टिकल बी का एक्सीलरेशन इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में, दो एक्सीलरेशन, एक रेडियल और एक टेंजेंशियल. पार्टिकल बी के लिए मैं इस पूरी सिचुएशन को सेकेंड स्टेप में एनालाइज करूंगा. पहले फर्स्ट स्टेप, पहले डिस्क के लिए एनालिसिस पूरा लिख देता हूं, क्योंकि एक्सीलरेशन लिखना एक चैलेंज है, उसको बड़े ध्यान से लिखना होगा. दो एक्सीलरेशन है पार्टिकल बी के, एक तो रेडियल एक्सीलरेशन और एक टेंजेंशियल एक्सीलरेशन. एक्सीलरेशन ऑफ पार्टिकल बी, ये जो मैंने ए लिखा है, इनफैक्ट ये सी है, मैंने गलती से इधर ए ए लिख दिया है, पर ये जो है सी है. पार्टिकल बी का दो एक्सीलरेशन, एक तो रेडियल और एक टेंजेंशियल. रेडियल एक्सीलरेशन होता है ओमेगा स्क्वायर आर माइनस ओमेगा स्क्वायर आर आई कैप, और टेंजेंशियल एक्सीलरेशन है अल्फा इंटू आर जे कैप. तो इस तरह से मैं पार्टिकल बी का जो एक्सीलरेशन लिखूंगा, एक्सीलरेशन ऑफ पार्टिकल बी, ओमेगा स्क्वायर आर की जगह यहां माइनस अल्फा स्क्वायर आर इंटू आई कैप प्लस अल्फा इंटू आर इंटू जे कैप. यह पार्टिकल बी के एक्सीलरेशन के दो कंपोनेंट होंगे. इसी तरह से पार्टिकल सी के भी दो एक्सीलरेशन है. पार्टिकल सी का एक तो इधर रेडियल और एक इधर टेंजेंशियल. एक्सीलरेशन ऑफ पार्टिकल सी, रेडियल एक्सीलरेशन है माइनस ओमेगा स्क्वायर और वह जे कैप कंपोनेंट है. टेंजेंशियल कंपोनेंट अल्फा इंटू आर और वहां आई कैप कंपोनेंट. एक्सीलरेशन ऑफ पार्टिकल सी जब मैं लिखूंगा तो आई कैप तो होगा अल्फा आर आई कैप, और जे कैप होगा माइनस ऑफ अल्फा स्क्वायर आर टी स्क्वायर इंटू
नहीं, जे कैप कंपोनेंट पॉजिटिव होएगा, पॉजिटिव। यह एक्सीलरेशन ऑफ पार्टिकल सी। अब हमें रिलेटिव एक्सीलरेशन यदि निकालना है, रिलेटिव एक्सीलरेशन इज एक्सीलरेशन ऑफ पार्टिकल सी माइनस एक्सीलरेशन ऑफ पार्टिकल डी। तो C माइनस बी जब मैं करूंगा तो अल्फा आर प्लस अल्फा स्क्वायर आर टी स्क्वायर आई कैप प्लस दिस माइनस दिस जब मैं करूंगा अल्फा स्क्वायर आर टी स्क्वायर माइनस अल्फा आर इंटू ठीक है This is the relative acceleration. मैंने इस डिस्क के लिए relative velocity लिखने का तरीका बताया, इस डिस्क के लिए relative angular velocity zero बताई, क्योंकि दोनों ही B और C same angular velocity से same direction में घूम रहे हैं, और relative acceleration लिखने का तरीका बताया। यह तीनों चीज हमें निकालनी थी। टी टाइम के बाद हमने यह बात लिख दी कि एंगुलर वेलोसिटी होगी अल्फा टी, क्योंकि कांस्टेंट एंगुलर एक्सीलरेशन, इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी जीरो कही, और यह एंगुलर वेलोसिटी अल्फा टी, और किसी भी पॉइंट पर जो वेलोसिटी होती है वहां ओमेगा आर और एक्सीलरेशन। बड़े ध्यान से देखें, अब इसका जो सेकेंड केस है उसके लिए आंसर्स इसी समय आप लिखें। जो सेकेंड केस है जिसमें डिस्क को बनाने के बाद ए बी सी इस तरह से ले लिए गए, सेकेंड केस को आप सॉल्व करें। इसमें पॉइंट ए इधर लिया गया है, पॉइंट बी इधर लिया गया है, पॉइंट सी इधर लिया गया है, और यहां कांस्टेंट एंगुलर एक्सीलरेशन अल्फा से होगा। इस केस में तीनों चीज एक बार आप लिखने की कोशिश करें, फिर मैं लिखूंगा। बड़े ध्यान से सिचुएशन को देखें, अभी मैं प्रॉब्लम को काट नहीं रहा हूं, प्रॉब्लम का पहला पार्ट मैंने कराया है, दूसरा पार्ट क्या आप कर पाएंगे इसी तरह से।